सो क्लास, दिस इज अभिलाषा नाटा, योर सोशल साइंस टीचर, एंड आई एम टेकिंग पॉलिटिकल साइंस पोर्शन ऑफ योर सोशल साइंस बुक. ओके, सो आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू प्लीज डू ओपन योर बुक. योर बुक नेम इज डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स 1. ओके, डू ओपन योर बुक. Today we all are going to start our second chapter of your book, that is constitutional design. Maybe most of you have this chapter in your book, like it is mentioned as chapter number 3. So please leave that portion. You have to open this chapter, constitutional design. Okay. So I hope you all are ready now. So constitutional design. Now, what do you mean by the term constitution? What is a constitution? Anybody wants to tell me what is a constitution? Kya hota hai constitution? Yes, Lakshita, please unmute your device. Yes, good morning, ma'am. Very good morning to you. Constitution are the set of certain basic rules which citizens and the government are needed to follow. The government runs on this constitution only. Yes. Very good. So constitution is a document or set of documents mentioning how a country or state should be constituted. There are some rules and regulations mentioned in that document. Okay, there are certain rights also, certain rights for the citizens also, which is mentioned in the constitution. Ek aisa document jisme ek country ya rules and regulations mentioned hote hain, kya laws honge, government kaise govern karegi state ko, plus citizens ke kya, jo common citizens hai unke kya rights honge, ये सारी की सारी चीजें एक कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन की जाती है. ठीक है, सो इफ वी टॉक अबाउट आवर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वन ऑफ द लॉन्गेस्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वर्ल्ड का. ठीक है, एंड द मोस्ट सक्सेसफुल, वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल भी कॉन्स्टिट्यूशन है इन द वर्ल्ड. Indian constitution is one of the most successful constitution in the world. So basically, what we are going to study in this chapter, constitutional design. Jis naam se pata chal raha hoga ki constitution ka design, designing kaise hua hai, humne constitution ko banaya kaisa hai. So in chapter number 1, what is democracy and why democracy, we have seen that the rulers are not free to do what they like. We don't like those persons, or we don't like that government, or we can say we are not allowing everyone, or you can say rulers or leaders to do what they like. ठीक है, citizens उन्हें allow ही नहीं करते कि democracy में कि rulers जैसा चाहते हैं वैसा decisions लें, जो चाहते हैं वो करें. So there are certain, or you can say basic rules that the citizens and the government have to follow. And all these, all such rules together are called constitution. You all are very much aware about it. कि ये जो rules हैं, regulations हैं, इन सब को मिला के ही, इन सब को ही हम क्या बोलते हैं? Constitution बोलते हैं. It is superior to every, it is superior. ठीक है? It is the supreme law of the country. So it determines the rights of citizens, powers of the government, and the how government should functions. So all these things mentioned in a set of documents or documents we call constitution. So basically in this chapter we are all going to have the answer about some of the questions, like why do we need a constitution? What is the huge need of having a constitution? How are the constitutions drawn up? Who designs them, and why, in what way? कौन design कर रहा है, किस तरीके से design कर रहा है? What are the values that shape the constitution in democratic states? Once a constitution is accepted, can we make changes later on?
ठीक है. सो दीज आर सम ऑफ द क्वेश्चंस व्हिच वी ऑल आर लाइक हैव इन दिस चैप्टर. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल टॉक अबाउट लाइक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ साउथ अफ्रीका. वी विल स्टडी लिटिल बिट स्टोरी अबाउट Africa, South Africa, okay, and what is this? Just look at this democratic constitution in South Africa. First of all, this personality, the Abiru clip art, dekh rahe ho, ek picture dekh rahe ho. He is, this is the picture of Nelson Mandela. He was the first prime minister of South Africa. Okay, so. I have fought against white domination and I have fought against black domination. I have cherished the ideals of a democratic and free society in which all persons live together in harmony and with equal opportunities. It is an ideal which I hope to live for and to achieve. But if needs be, it is an idol for which I am prepared to die. So these are some of the lines said by Nelson Mandela. He said, "Many white domination ke white domination as you all know South Africa mein jo jaise India mein hum Britishers ne colony establish kar li thi colonization kiya tha just like that South Africa mein bhi." ब्रिटिशर्स ने और भी दूसरे दूसरे जो कंट्रीज थे उन्होंने कॉलोनी एस्टैब्लिश कर ली थी. सो ही सेइंग मैंने व्हाइट डोमिनेशन के अगेंस्ट भी क्या की है, लड़ाई की है. मैंने ब्लैक डोमिनेशन के लिए लड़ाई की है कि उनके साथ जो डोमिनेशन हो रहा है, इल ट्रीटमेंट हो रहा है, मैंने उनके उसके लिए भी क्या किया है, लड़ाई की है. सो एक फ्री सोसाइटी और डेमोक्रेटिक सोसाइटी के जो प्रिंसिपल्स होते हैं, आइडल्स होते हैं, उन सबको मैंने हमेशा चेरिश किया है कि हम सबको मिलजुल के रहना चाहिए, हार्मनी में रहना चाहिए, पीस में रहना चाहिए, हम सबको इक्वल अपॉर्चुनिटीज मिले एक अच्छी लाइफ में, एक अच्छी लाइफ लीड करने के. But if needs to be, it is an idol for which I am prepared to die. और अगर इन सब के लिए एक ऐसे सोसाइटी बनाने के लिए मुझे मरना भी पड़े तो I am prepared for it. मैं prepared हूँ इस चीज के लिए. So these are some of the lines by Dr. Nelson Mandela. Okay, उन्होंने एक democratic society को की importance बताने के लिए यहाँ ये चीज कही है कि कैसे उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया है और एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी के लिए वो मरने के लिए भी रेडी है. सो दिस वाज नेल्सन मंडेला बीइंग ट्राइड फॉर ट्रेजन बाय द व्हाइट साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट. ही एंड सेवन अदर लीडर्स वर सेंटेंस्ड टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट इन 1964 फॉर डेयरिंग टू अपोज द अपार्थीड रिजाइम इन हिज कंट्री. ही स्पेंड द नेक्स्ट 28 ईयर्स इन साउथ अफ्रीका most dreaded prison Robben Island. Now Nelson Mandela इनको जो है कोर्ट में लेके गया लेके जाया गया था. ठीक है, ही ट्राइड, ट्रायल होता है ना कोर्ट में, ट्रायल किया गया था. ट्रेजन का मतलब हिंदी में समझ लीजिए राजद्रोह. ठीक है, कि आप अपने कंट्री के अगेंस्ट, कंट्री के लॉ के अगेंस्ट क्या कर रहे हो, आप बोल रहे हो, दैट इज कॉल्ड एज ट्रेजन. ठीक है, इट इज द स्टेट ऑफ बीइंग लाइक यू आर अपोजिंग योर गवर्नमेंट. ठीक है, राजद्रोह समझ लीजिए हिंदी में. सो ट्रेजन मीन्स द ऑफेंस ऑफ अटेम्प्टिंग टू ओवरथ्रो द गवर्नमेंट ऑफ द स्टेट थ्रू विच द ऑफेंडर owes allegiances. ओके, सो क्लास आई विल टेक योर डाउट्स लेटर ऑन, प्लीज बाद में बात करते हैं. लास्ट के 10 मिनट्स वी विल टॉक अबाउट योर डाउट्स. ओके, सो यस, बैक टू द टॉपिक. ट्रेजन, राजद्रोह. राजद्रोह के लिए इनको क्या किया था, व्हाइट जो साउथ अफ्रीका की व्हाइट गवर्नमेंट है, व्हाइट अफ्रीकन गवर्नमेंट थी, उन्होंने इनको ट्रायल किया था. इनके साथ 7 और भी लीडर्स थे जिनको लाइफ इम्प्रिजनमेंट, मतलब कि लाइफ टाइम जेल हो चुकी थी. 1964 में इनको क्या किया था, अरेस्ट किया गया था. एंड क्या जो आरोप लगाया था, किस लिए आरोप लगाया था, ही अपोज फॉर
अपोज द अपैरथेड रिजाइम. अपैरथेड क्या होता है? व्हाट डू यू मीन बाय अपैरथेड? इट इज अ सिस्टम ऑफ लाइक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. यू कैन से कि द ऑफिशियल पॉलिसी ऑफ रेशियल सेपरेशन एंड इल ट्रीटमेंट ऑफ ब्लैक्स फॉलोड बाय द गवर्नमेंट ऑफ साउथ अफ्रीका बिटवीन 1948 एंड 1948 से 1989 तक साउथ अफ्रीका में एक रूल था, अपैरथीड सिस्टम था. अपैरथीड का मतलब होता है रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. लोगों की सिटीजन्स की, या फिर आप लोग बोल सकते हो लोगों के स्किन कलर से, उनके फिजिकल स्ट्रक्चर्स को लेके क्या किया जाता था, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन किया जाता था, इल ट्रीटमेंट किया जाता था, उनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं दी जाती थी, पब्लिक एक्सेस नहीं मिलता था. सो दैट इज अपैरथीड सिस्टम, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. ओके, इन शॉर्ट वी कैन से रेशियल डिस्क्रिमिनेशन. ही फॉट अगेंस्ट रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, और इसीलिए नेल्सन मंडेला और उनके जो 7 और लीडर्स थे उनको लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट हो गई थी, 28 ईयर्स तक, लाइक टिल 1992. 28 ईयर्स तक इनको जेल में रखा गया था, साउथ अफ्रीका के वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस, ड्रेडेड मींस डेंजरस, डेंजरस प्रिजन में, दैट इज रॉबिन आइलैंड. क्वेश्चन पूछ लिया जाता है किस आइलैंड में रखा गया, ठीक है, तो रॉबिन आइलैंड नेम है, रॉबिन आइलैंड में उनको एज अ प्रिजन, एज अ लाइक प्रिजनर रखा गया था. एंड किस अपराध में रखा गया था उनको, ट्रायल क्या किया गया था, कि उन्होंने अपैरथीड रिजाइम के अगेंस्ट, रिजाइम मीन्स गवर्नमेंट, अपैरथीड गवर्नमेंट के अगेंस्ट इन्होंने बोला था, और दैट्स व्हाई ही वाज सेंटेंस्ड टू द लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट, फॉर लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट. ओके, नाउ जस्ट लुक एट दिस पिक्चर, लुक एट दिस साइन बोर्ड. ठीक है, ये जो साइन बोर्ड है 1953 में जो अपैरथीड एरा था उस टाइम का है, डेंजर, साइन ऑफ डेंजर, नेटिव्स, Indians and coloreds. If you enter these premises at night, you will be listed as missing. Armed guards shoot on sight. Savage dogs devour the corpse. You have been warned. ठीक है, now just look at this sign board. क्या बोल रहा है, बता रहा है 1953 का sign board है, बता रहा है कि जो apartheid era में जो tension चल रही थी उसके बारे में बता रहा है. और ये sign board बोल रहा है कि नेटिव्स, नेटिव्स कौन होते हैं, किसी भी कंट्री, किसी भी स्टेट के जो मतलब जो रियल आप बोल सकते हो, जो लोग होते हैं, जो उसी जन्मभूमि में उनकी, उनका बर्थ हुआ है, उनके एंसेस्टर्स उसी लैंड में रहते हैं. ठीक है, दैट आर नोन एज लाइक दोस पर्सन्स आर नोन एज नेटिव्स. तो नेटिव्स जितने भी है, इंडियंस या जो भी कलर्ड पर्सन्स हैं, ठीक है, वो रात के समय ये जो प्रमाइसेस हैं, ये जो एरिया है, आप यहाँ पे एंटर नहीं कर सकते हैं. और अगर हमें आप दिखे तो आपको मिसिंग, यू विल बी लिस्टेड एज मिसिंग, आपको मिसिंग के ना, मिसिंग हम बोल देंगे कि ये जो पर्सन है मिसिंग है, जो आर्म गार्ड्स होंगे वो आपको ऑन द ऑन साइट आपको शूट कर देंगे. ठीक है, सेवेज डॉग्स को जो है हम आपके पीछे लगा देंगे, तो वो क्या करते हैं हमें नहीं पता. तो उनको एक वार्निंग मिली थी. अब जस्ट लुक एट दिस, कि हमें पता चल रहा है क्या सिचुएशन थी वहां पे उस टाइम पे साउथ अफ्रीका पे. ये 1953 का है. ओके, नाउ योर फर्स्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर इज स्ट्रगल अगेंस्ट अपैरथीड. हमने एक बैकग्राउंड देख लिया, एक चीज देख ली कि क्या हुआ था नेल्सन मंडेला जो है उनको, और उनके जो 7 अदर, जो 7 अदर लीडर्स थे जिन्होंने अपैरथीड रिजाइम के अगेंस्ट अगेंस्ट जो है बोला था, या फिर उसको अपोज किया था, उसके लिए उन्हें लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट हो गई थी. और वो 1992 तक एटलीस्ट लाइक 28 ईयर्स तक वो जेल में भी रहे थे. ठीक है, और जेल का नाम क्या था, रॉबिन आइलैंड था. मार्क करते जाइए जो जो इम्पोर्टेंट है, 28 ईयर्स, 1964, रॉबिन आइलैंड. सो दीज आर द इम्पोर्टेंट टर्म्स, जस्ट अंडरलाइन दीज टर्म्स. तो क्वेश्चंस अराइज हो जाते हैं 1-1 मार्क्स में ये. सो नाउ स्ट्रगल अगेंस्ट अपैरथीड. ठीक है,
So what is apartheid? Apartheid was the name of a system of racial discrimination unique to South Africa. Specially हम South Africa के केस में ये जो term है apartheid वो use करते हैं because apartheid laws वहाँ पे थे और ये apartheid का मतलब है racial discrimination जो South Africa में एक racial discrimination था लोगों के साथ जो ill treatment किया जा रहा था उनके skin color को उनके physical structures को देख के उसी को हमने apartheid system बोला था. Now what was in this apartheid system? The white Europeans imposed this system to South Africa during the 17th and the 18th century. The trading companies from Europe occupied it with arms and force in the way they occupied India. But unlike India, a large number of whites had settled in South Africa and became their local rulers. So just like India, many countries of Europe, what they did, they came to South Africa for business. But unlike India, unlike mein wo as a local rulers nahi rahe the, but wahan pe jaake wo as a local rulers jo hai wo settle ho chuke the South Africa mein. राइट बट इंडिया में जो है वो सेटल्ड नहीं हुए थे. ठीक है, वहां पे ये इंडिया में जो है आप बोल सकते हो कि जो लॉर्ड्स आते रहते थे उस टाइम पे, जनरल्स आते रहते थे, बट परमानेंटली कोई भी सेटल नहीं था कि हम अब यहीं पे रहेंगे. ठीक है, बट व्हाइट साउथ अफ्रीका में ये जो व्हाइट थे, ठीक है, यूरोप की कुछ कंट्रीज जो आके है ट्रेडिंग के लिए आई थी, बिजनेस के लिए आई थी और आके यहाँ पे सेटल हो गई. सो अपैरेंटली डिवाइडेड द पीपल एंड लेबल्ड देम ऑन द बेसिस ऑफ देयर स्किन कलर. ठीक है, उनको क्या किया, उन्होंने इम्पोज कर दिया ये अपैरेंटली सिस्टम. और अपैरेंटली सिस्टम में क्या था, लोगों को डिवाइड कर दिया, लेबल कर दिया उनके स्किन कलर के बेसिस पे. ठीक है, जो बहुत डार्क है, ठीक है, जो एक इंडियन कलर है, कलर्ड पीपल है, उनको उनके फेस कलर जो स्किन कलर है उनके बेस पे उनको क्या कर दिया था, लेबल कर दिया गया था. द नेटिव पीपल ऑफ साउथ अफ्रीका आर ब्लैक इन कलर. जो नेटिव्स थे ब्लैक थे. दे मेड अप अबाउट 3/4 ऑफ द पॉपुलेशन एंड वर कॉल्ड ब्लैक्स. अब पॉपुलेशन देखो 3/4, 70% पॉपुलेशन वहां की नेटिव साउथ अफ्रीकन्स थी जिनको ब्लैक्स कहा जाता था. उन्हीं की लैंड में उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था और उनको ब्लैक्स के नाम से बुलाया जा रहा था, ब्लैक्स बोला जा रहा था. सो बिसाइड दीज टू ग्रुप्स, व्हाइट और ब्लैक के अलावा भी मिक्स रेसेस थी, जैसे इंडियंस हो गए या फिर साउथ एशियन के कुछ साउथ एशियन कंट्रीज के कुछ जो लोग थे, पॉपुलेशन थी, वो भी अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में रह रही थी. तो उन्हें मिक्स्ड रेसेस कहा गया था. जो मिक्स्ड रेसेस के जो लोग थे उनको कलर्ड पीपल कहा गया था. कलर्ड एंड पीपल हु माइग्रेटेड फ्रॉम इंडिया. कलर्ड और ऐसे लोग जो इंडिया से माइग्रेट होके आए हैं फॉर द लाइक इंडस्ट्रियलाइजेशन के टाइम पे, या फिर एक जॉब्स नहीं थी तो जॉब्स के लिए इंडिया से जो कुछ वर्कर्स थे वो माइग्रेट होके साउथ अफ्रीका आ गए थे. सो द वाइट रूलर्स ट्रीटेड ऑल नॉन वाइट्स एज इंफीरियर्स. द नॉन वाइट्स डिड नॉट हैव वोटिंग राइट्स. ठीक है, अब देखो जो नॉन वाइट, जो वाइट रूलर्स थे इन सबको इंफीरियर बोलते थे, ये हमसे इंफीरियर है, कोई काम के नहीं है, ये हमारे नीचे रहने के लायक हैं. ठीक है, इनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं देनी चाहिए, दे आर इंफीरियर टू अस. उनको कोई वोटिंग राइट्स नहीं थी. जो नॉन वाइट्स थे दे डिड नॉट हैव वोटिंग राइट्स. द अपार्टाइड सिस्टम वाज पर्टिकुलरली ऑप्रेसिव फॉर द ब्लैक्स. ऑब्वियसली रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, उन्हीं के लैंड में उनका जो है डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, उनको इल ट्रीट किया जा रहा है, उनको इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही है, पब्लिक एक्सेस नहीं मिल रहा है. दे वर फॉरबिडन फ्रॉम लिविंग इन वाइट एरियाज. दे कुड वर्क इन वाइट एरियाज ओनली इफ दे हैड अ परमिट. ट्रेन्स, बसेस, टैक्सीज, होटल्स, हॉस्पिटल्स, स्कूल्स एंड कॉलेजेस, libraries, cinema halls, theaters, beaches, swimming pools, like all the public places. ठीक है, जहां पे white जा रहे हैं वहां पे black को जाने की जो है permission नहीं थी. अगर कोई black people वहां काम भी कर रहा है तो सिर्फ permission, एक permit लेना पड़ता था.
इवन वो पब्लिक टॉयलेट्स में भी जो है या आप बोल सकते हो चर्च चर्च में भी नहीं जा सकते थे, उनको अलाउड नहीं था जाना. एंड दिस वाज कॉल्ड सेग्रीगेशन. और इसको हमने क्या बोला है, सेग्रीगेशन. मतलब सेग्रीगेशन मतलब जब हम किसी चीज को डिवाइड कर देते हैं तो उस चीज के लिए, या फिर एक टर्म यूज होता है डिवाइड के लिए, सेग्रीगेशन. व्हेन वी डिवाइड पीपल, व्हेन वी डिवाइड समथिंग, सो वी सेग्रीगेट देम. सो दे कुड नॉट ओनली इवन विजिट द चर्चेस वेयर द व्हाइट वर्शिप. ब्लैक्स कुड नॉट फॉर्म एसोसिएशंस और प्रोटेस्ट अगेंस्ट द टेरिबल ट्रीटमेंट. अब देखिए, पब्लिक एक्सेस को छोड़िए, ब्लैक जो है उनको ये भी राइट नहीं था था कि वो प्रोटेस्ट कर सके, वो एसोसिएशंस बना सके. ओके, सो सिंस 1950 द ब्लैक्स, कलर्ड एंड इंडियंस फॉट अगेंस्ट द अपार्थाइड सिस्टम. दे लॉन्च प्रोटेस्ट मार्चेस एंड स्ट्राइक्स. द अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस वॉज द अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन दैट लेड द स्ट्रगल अगेंस्ट द पॉलिसीज ऑफ सेग्रीगेशन. नाउ जस्ट अंडरलाइन दिस स्टेटमेंट इन योर बुक. 1950 से जो ब्लैक्स, कलर्ड और इंडियंस थे, इन्होंने क्या किया, इस अपार्थाइड सिस्टम के अगेंस्ट में इन्होंने बोलना स्टार्ट किया. इसके अगेंस्ट में वो उनमें फाइट करनी स्टार्ट की, मार्चेस किए, स्ट्राइक्स की, और इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, एक एसोसिएशन बनाई, अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस. और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसको अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है. ठीक है, अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन मतलब इसके नीचे और भी छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन थी, बट सबसे बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन थी वो कौन सी थी, वो थी ये अम्ब्रेला ये अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस. सो दिस इंक्लूडेड मेनी वर्कर्स यूनियंस एंड द कम्युनिस्ट पार्टी. सो इसमें कौन कौन थे, बहुत से यूनियंस थे, वर्कर्स थे, कम्युनिस्ट पार्टी थी. कम्युनिस्ट पार्टी कौन सी होती है, ऐसी पार्टी जो क्लासलेस सोसाइटी में बिलीव करते हैं. कम्युनिस्ट वो पर्सन होते हैं. मैनी सेंसिटिव वाइट्स ऑल्सो ज्वाइन द. अब ऐसा नहीं है कि वाइट्स है तो वाइट्स वाइट्स के साथ नहीं रहेंगे, बहुत से सेंसिटिव या अच्छे लोग भी होते हैं. ठीक है, हर कम्युनिटी में हर जगह अच्छे लोग भी होते हैं, बुरे लोग भी होते हैं. तो जो वाइट वाइट सेंसिटिव वाइट्स थे उन्होंने भी अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया. सेवरल कंट्रीज डिनाउंस अपार्थाइड एज अनजस्ट एंड रेशियस. ठीक है, बहुत सारी कंट्रीज में रेशियल सिस्टम को डिक्लेयर कर दिया कि ये क्या है, ये अनजस्ट है, रेसिस्ट है, हमें अपार्थाइड सिस्टम को फॉलो नहीं करना चाहिए. बट द वाइट रेसिस्ट गवर्नमेंट कंटिन्यू टू रूल बाय डिटेनिंग, टॉर्चरिंग एंड किलिंग थाउजेंड्स ऑफ ब्लैक एंड कलर्ड पीपल. बट जो ये जो साउथ अफ्रीका में जो वाइट रेसिस्ट गवर्नमेंट थी, इन्होंने लोगों को वो क्या कर रही थी, टॉर्चर कर रही थी, मार रही थी, डिटेन कर रही थी. ठीक है, डिटेन करना मतलब एक जगह से दूसरी जगह भेज देना, जेल में भेज देना. ठीक है, मार देना. कलर्ड पीपल और ब्लैक पीपल के साथ क्या कर रही थी, वो टॉर्चर कर रही थी. सो क्लास, दिस इज ऑल अबाउट टुडे.